Hello, my dear students. Good morning, all of you. Dear students, today we are going to discuss about some numerical problems based on dual nature of radiation and matter. Okay, dual nature of radiation and matter. So dear students, the first question is, what is the frequency of a photon whose energy is 66.3 electron volt? Okay, the first question is कौन देछि पिला माने जे what is the frequency ता माने frequency पचारछि कहारो न गोटे फोटोन रो जार की एनर्जी होछि पिला माने 66.3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ता माने एटी पिला माने हम जदी सॉल्यूशन करिया कोन देछि गिवन कोन देछि फर्स्ट सॉल्यूशन हम लिखियो गिवन कोन देछि ना हियर गिवन एनर्जी दे देछि पिला माने केते देछि ना एनर्जी देछि 66.3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट यस और नो यस 66.3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट कोन पचारछि पिला माने फ्रीक्वेंसी पचारछि ता माने पिला माने हम जानछंती एनर्जी रे कोन अछि एनर्जी ऑफ द फोटोन हम जानछंती इक्वल टू h न्यू ता माने h द प्लैंक्स कांस्टेंट न्यू इज द फ्रीक्वेंसी ता माने हम क्वेश्चन पचारछि फ्रीक्वेंसी केते न्यू पचारछि ओके हमें एनर्जी दे दैछंती गिवन अछि प्लैंक्स कांस्टेंट हम जानछंती देन पचारछि न्यू दैट मीन फ्रीक्वेंसी केते तले हम बाहर कर परबा नै कोथुर बाहर करिया कोरिलेशन रो हम बाहर करि परबा न्यू इक्वल टू e by h ता माने e जतिक अछि h जतिक अछि हम जति सेटा को पुट करिया ता वैल्यू तले हम पाइ जाय इक्वेशन ओके ए फॉर्मूला गुडा हम यूज करिया ओके दिस इज रफ सो गिवन देछि e इक्वल टू 66.3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट हम बाहर करिया अछि न्यू रो वैल्यू पिला माने अच्छा पिला माने इलेक्ट्रॉन वोल्ट देछि हम ताले जूल रे कन्वर्ट करले कोन करि परिबा एटा को नाम लिखि परिबा 66.3 into 1.6 into 10 to the power minus 19 जूल इलेक्ट्रॉन वोल्ट रो जूल को कन्वर्ट करले हम केते मल्टीप्लाई करिया पड़छि ना 1.6 into 10 to the minus 19 जूल ओके हम पाइ गेले बर्तन एनर्जी टी गिवन देछि पिले माने कोन बाहर करिया पछछि न्यू फ्रीक्वेंसी केते बाहर करिया पछछि फ्रीक्वेंसी इक्वल टू e by h एनर्जी पर एटा हम लिखछंती कोन प्लैंक्स कांस्टेंट तले हम लिखि परिया नाउ फ्रीक्वेंसी न्यू इक्वल टू हाउ मच e by h that equal to how much 66.3 into 1.6 into 10 to the power minus 19 by h रो वैल्यू प्लैंक्स कांस्टेंट रो वैल्यू हम जानछन केते 6.63 into 10 to the power minus 34 जूल into सेकंड ओके तो प्ले माने एटा को हमें कैलकुलेशन कला पर केते पाइ जिवा ना एटा वैल्यू आसी जो हमरो नियरली 1.6 into 10 to the power 16 हर्ट्ज ओके कैलकुलेट तुम माने करियो मध्य भल से देखियो एटा आसु ना नाही भल से ट्राई करिवो न्यू इक्वल टू 1.6 into 10 to the power 16 हर्ट्ज ओके तो हम क्वेश्चन पचारथिला फ्रीक्वेंसी केते से फोटोन रो फ्रीक्वेंसी केते ना न्यू इक्वल टू 1.6 into 10 to the 16 हर्ट्ज दिस इज द आंसर ओके so the next question is if a light of wavelength 4950 angstrom is viewed as a continuous flow of photons, what is the energy of each photon in electron volt given h equal to 6.6 into 10 to the power minus 34 joule into second and velocity of light c equal to 3 into 10 to the power 8 meter per second पिले माने एटी कोन पचारछि ना देछि इफ ए लाइट ऑफ वेवलेंथ लाइट रो वेवलेंथ देछि वेवलेंथ मींस लैम्डा रो वैल्यू गिवन देछि 4950 एंगस्ट्रॉम एंड पचारछि एतबेले कोन देछि आ कोन देछि ना एतरे देछि पचारछि व्हाट इज द एनर्जी ऑफ ईच फोटोन इन इलेक्ट्रॉन वोल्ट माने प्रत्येक फोटोन रो एनर्जी केते बाहर करो इलेक्ट्रॉन वोल्ट रो बोली पचारछि अच्छा पिले माने हम जानछन्ती कोन e equal to h nu और e equal to hc by lambda ओके सो डियर स्टूडेंट्स देखो पिले माने कोन देछि एतरे गिवन देछि पिले माने गिवन दे देछि गिवन हियर गिवन सेकंड रो सॉल्यूशन हम देखो गिवन कोन देछि ना गिवन lambda equal to how much wavelength lambda equal to 4950 एंगस्ट्रॉम जोटा को हम लिखि परिया मध्ये कोन ना 4950 into 10 to the power minus 10 meter ओके
अच्छा कौन पचारे ना एनर्जी ऑफ ईच फोटोन पचार एनर्जी पचार यस और नो तमाने एनर्जी पचार क्वेश्चन पचार एनर्जी केते ओके ताले एनर्जी आम जानते इक्वल टू हाउ मच रफ राइट हैंड साइड में रफ कर दूची इक्वल टू आम के जानते एच न्यू ओके तो न्यूटा पे फ्रिक्वेंसी फ्रिक्वेंसी कौन लिख पारे लैम्डा हिसाब से जब लैम्डा आकार लिखा एस सी बाई लैम्डा ताले ई इक्वल टू आम कौन पुट कर परिबा ई इक्वल टू एस सी बाई लैम्डा कारण लैम्डा गिवन देछि सी वैल्यू गिवन देछि देन हमर एच रो वैल्यू गिवन देछि एनर्जी बाहर परिबा नै ओके सो राइट डाउन द सॉल्यूशन सो एनर्जी ऑफ ईच फोटोन इक्वल टू हाउ मच एच सी बाई लैम्डा देन एच सी बाई लैम्डा जगह आम पुट करबा केते ना एच रो वैल्यू 6.6 इंटू 10 to the power minus 34 into 3 into 10 to the power 8 meter per second एटा देछि गिवन देछि डिवाइडेड बाय हमर लैम्डा वैल्यू के देछि प्ले माने 4950 into 10 to the power minus 10 ओके तले एटा 10 to the power minus 10 ऊपर गला 10 to the power plus 10 हे जिवो ठीक अछि देन 6.6 into 3 मल्टीप्लाई करबो डिवाइड बाय 4950 कर देबो ओके कैलकुलेशन करिवो दिस इज ए टाइप रो एमती फार्मूला ए क्वेश्चन एमती पढ़ले ए टाइप रो करिवो एनर्जी बाहर करिवो एसी बाय लैम्डा देन एटा कैलकुलेट करिवो कैलकुलेट करला पर आसी प्ले माने एटा आसी जिवो 4 into 10 to the power minus 19 जूल ए आंसर आसी प्ले माने हमर क्वेश्चन पचारची कोन कोथरे करिया पे पचारची ना एटा क्वेश्चन पचारची हमर बाहर करिया कोथरे इलेक्ट्रॉन वोल्ट रे ताला हम इलेक्ट्रॉन वोल्ट रे करिया बोले कोन करिया पड़ियो जूल रे अछि इलेक्ट्रॉन वोल्ट रे करी त माने एटा आमे डिवाइड करता केते ना 4 into 10 to the minus 19 रे डिवाइड कर दबा 1.6 into 10 to the power minus 19 जोटा से एटा होची इलेक्ट्रॉन वोल्ट रे आसी हैला जूल रो इलेक्ट्रॉन वोल्ट को कन्वर्ट करिया ले डिवाइड कर दो 1.6 into 10 to the minus 19 ओके तो एटा आंसर आसी जो प्ले माने एटा कटले आसी जो 1.6 4 आसीले 2.5 ओके 2.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट सो एनर्जी of each photon is equal to 2.5 electron volt okay this is the answer okay the next question is third number question a monochromatic light of frequency 6 into 10 to the power 14 hertz is produced by a laser the power emitted is 2 into 10 to the power minus 3 watt then the question is what is the energy of each photon in the light second question is how many photons per second on the average are emitted by the source okay पिले माने एठी गोटे क्वेश्चन पचारछि कोन ना गोटे मोनोक्रोमैटिक लाइट देछि मोनोक्रोमैटिक लाइट रे गिवन देछि पिले माने गिवन देछि फ्रीक्वेंसी गिवन देछि कोन ना हमरो 6 into 10 to the power 14 hertz ओके आउ कोन देछि ना जो पावर एमिटेड बाय 2 into 10 to the power minus 3 watt ता माने से लेजर जो प्रोड्यूस करछ तार पावर होछि केते पावर एमिटेड होछि पिला माने पावर दे देछि पावर लिखि दोछि 2 into 10 to the power एटा हम कहि परिबा केते 10 to the power minus 3 watt एतिक पावर अछि आउ कोन देछि पचारछि क्वेश्चन रे व्हाट इज एनर्जी ऑफ ईच फोटोन पिले माने क्वेश्चन रे पचारछि एनर्जी ऑफ ईच फोटोन एनर्जी पचारछि ओके फोटोन रे एनर्जी ताले पिले माने फोटोन रे एनर्जी हम कोन जानछन्ती इक्वल टू एच न्यू ताले एच रो वैल्यू हम जानछन्ती न्यू रो वैल्यू पुट कर देले आसी गला कोन एच न्यू फर्स्ट क्वेश्चन या पचारछि फर्स्ट क्वेश्चन पचारतला E equal to how much ता माने एनर्जी ऑफ ईच फोटोन केते बाहर करिया पे ओके सेकंड रे कोन पचारतला हाउ मेनी फोटॉन्स पर सेकंड ऑन द एवरेज आर एमिटेड बाय द सोर्स पिले माने केतोटा माने नंबर ऑफ फोटॉन्स बाहर पे तले नंबर ऑफ फोटॉन्स हम जानचंदी कोन ना पिले माने सेति पय फार्मूला होची हमर जो पावर रेडिएटेड जति पावर रेडिएटेड होची और पावर ट्रांसमिटेड इन द बीम इज इक्वल टू हाउ मच नंबर ऑफ फोटॉन्स into energy of each photon okay power radiated is equal to number of photons into energy of each photon ता माने एठी n रो वैल्यू पचारछि तले n रो वैल्यू केते आसीबो ना p by e
पावर रेडिएटर पर एनर्जी ताले एनर्जी ठो आमे फास्ट रु बाहर कर देछन एनर्जी वैल्यू बाहर कर देछन देन n इक्वल टू p बाय e त माने p देछि e बाहर कर दवा आंसर आसी ताले दुईटा कर वैल्यू आसी ओके ताले एबे सॉल्यूशन करबा अच्छा सॉल्यूशन फर्स्ट गिवन देछि न्यू इक्वल टू 6 × 10^14 हॉर्स पावर इक्वल टू 2 × 10^-3 वाट ताले फर्स्ट क्वेश्चन देथिला कोन ना व्हाट इज द एनर्जी ऑफ ईच फोटोन इन द लाइट ताले एनर्जी ऑफ ईच फोटोन कोन आसीबो ना e इक्वल टू h न्यू दैट इक्वल टू h होच कोन प्ले माने केते वैल्यू पाइतले 6.63 * 10^-34 इंटू न्यू रो वैल्यू हला 6 × 10^14 हॉर्स ओके तो एटा हमर आसी जो प्ले माने मल्टीप्लाई करले आसी जो 3.98 × 10^-19 जूल ओके एटा कैलकुलेट मध्ये करियो ताले फर्स्ट क्वेश्चन आंसर आसीला सेकंड क्वेश्चन कोन पचारथिला प्ले माने सेकंड क्वेश्चन पचारथिला जे हमर नंबर ऑफ फोटॉन्स एमिटेड केते होची ओके ताले नंबर ऑफ फोटॉन्स पर सेकंड रे केते एमिटेड होची तार फार्मूला हला n इक्वल टू p बाय e ताले n इक्वल टू p बाय e दैट इक्वल p हाउ मच पावर होची हम देखथिले 2 × 10^-3 वाट गिवन देथिला अपन एनर्जी केते पाइले ना 3.98 × 10^-19 ओके तो आंसर एटा आसी जिवो 5 × 10^15 फोटॉन्स पर सेकेंड ओके ताले पर सेकेंड को आसी जो केते n वैल्यू आसी गला केते हम h n इक्वल टू 5 × 10^15 फोटॉन्स पर सेकेंड ओके दिस इज द आंसर ओके नेक्स्ट क्वेश्चन इज a monochromatic source emitting of light wavelength 600 nanometer has a power output of 66 watt. Calculate the number of photons emitted by this source in 2 minutes. पिले माने एटे क्वेश्चन कोन पचारची ना क्वेश्चन पचारची गोटे मोनोक्रोमैटिक लाइट सोर्स अछि जो थरे कि जो लाइट एमिट करची तार वेवलेंथ माने लैम्बडा देदला केते ना 600 नैनोमीटर एंड तार पावर आउटपुट पावर केते देछि गिवन देछि पावर इक्वल टू 66 वाट देन पचारची कैलकुलेट द नंबर ऑफ फोटॉन्स एमिटेड बाय दिस सोर्स इन 2 मिनिट ता माने नंबर ऑफ फोटॉन्स केते एमिट होछि सेटा बाहर करिया पचारची ताल नंबर ऑफ एमिट माने नंबर ऑफ एमिशन ऑफ फोटॉन्स पर पचारची केते 2 मिनिट पई हैला ता माने नंबर ऑफ फोटॉन्स केते एमिटेड होछि फास्ट बाहर करबा देन 2 मिनिट पई केते एमिटेड होछि बाहर करबा ओके सो लेट अस राइट द सॉल्यूशन प्ले माने सॉल्यूशन कोन करबा एठी ना गिवन देछि कोन प्ले माने हमरो गिवन देछि हमरो लाइट रो वेवलेंथ लैम्बडा इक्वल टू हम 600 नैनोमीटर हम से लिख परबा 6 × 10⁻⁷ मीटर ओके एटा गिवन देछि तो हम पचारछि कोन प्ले माने ना कैलकुलेट द नंबर ऑफ फोटॉन्स कैलकुलेट करिया पड़ियो त नंबर ऑफ फोटॉन्स कैलकुलेट करिया पहिले ता फार्मूला होछि n इक्वल टू p बाय e ता माने ए फार्मूला यूज करिया पड़ियो तले p तो हम जान पावर रेडिएटेड केते देछि गिवन दे देछि जानछन गिवन पावर रेडिएटेड पावर केते देथिला प्ले माने एठी हमरो नंबर देथिला 66 वाट ये सरनो एटा गिवन दे देथिला तले पावर भी गिवन दे देछि तले एनर्जी बाहर करिया अछि तले एनर्जी फास्ट बाहर करियो तेनो एनर्जी बाहर कर सला पर देन हम नंबर ऑफ फोटॉन्स बाहर करिया देन 2 मिनिट पई केते बाहर करिया ओके फर्स्ट एनर्जी हम बाहर करिया कोन तले एनर्जी हम जानछंदी वी नो कोन हम जानछंदी ना एनर्जी ऑफ फोटोन इक्वल टू h न्यू और हम लिख पर h न्यू जगह c बाय लैम्बडा तले h रो वैल्यू तो माने जानछो प्ले माने केते ना h रो वैल्यू होची 6.6 × 10⁻34 इनटू वैल्यू ऑफ c is 3 × 10⁸ पर लैम्बडा केते गिवन देछि ना 6 × 10⁻⁷ ओके जोटा आंसर पिले माने आसी जो एटा हमर आंसर आसी जो केते ना एटा आसी जो नेल इक्वल टू एटा कटाकट कर दबो हैला 3 6 रे 2 आसीबो 2 * एटा हेले 3.2 ओके 3.3 देन 10⁻⁷ को ऑफ को नै जिवो तो आसी जो एटा प्राय हमर 3.3 × 10⁻⁻19 जूल आसीबो ओके प्ले माने एटा आसीबो कोथरे जूल आसीबो 3.3 × 10⁻⁹ जूल एटा आसीला कोथरे एनर्जी आसीला तले एनर्जी रो वैल्यू आसीला 3.3 तले हमर कोन बाहर करे अछि गिवन देछि पावर रेडिएटर 66 वाट तले नंबर ऑफ फोटॉन्स केता आसीबो नंबर ऑफ फोटॉन्स तले नंबर ऑफ फोटॉन्स प्ले माने कोन जानछन फार्मूला n इक्वल टू p बाय e
पी के 66 वाट ओके 66 बाई के एनर्जी के पाइले 3.3 इंटू 10 टू द पावर माइनस 19 जूल ओके तो यहाँ पे मैंने आसीज आमर के 3.3 को 66 काटिले आसीज यहाँ आमर 2 इंटू 10 टू द पावर 20 ओके दिस इज द नंबर ऑफ फोटॉन्स पर सेकेंड एटा पर सेकेंड रे हला एटा आम कहि परिया नंबर ऑफ फोटॉन्स पर सेकेंड एटा ये पर सेकेंड आम यहाँ कहीपर ताले गोटे सेकेंड रे 2 इंटू 10 टू द 20 नंबर ऑफ फोटॉन्स इमिटेड होचंदी ताले गोटे मिनिट रे केते आसीबो ना 1 मिनिट 60 सेकेंड ताले 2 मिनिट पई केते आसीबो ना 120 सेकेंड मल्टीप्लाई करदा पड़ियो हम 120 ओके तो आम कौन कर परिबा ताले नंबर ऑफ फोटॉन्स टोटल नंबर ऑफ फोटॉन्स एमिटेड इन 2 मिनिट्स इज इक्वल सपोज आम लिखले स्मॉल एन देते ताले एन इक्वल आसो केते ना जति नंबर ऑफ फोटॉन्स एमिटेड होतला पर सेकेंड इनटू हाउ मच 120 सेकेंड ताले आम लिखिपारे नंबर ऑफ फोटॉन्स एन इंटू 120 सेकेंड कारण 120 सेकेंड कौन एटा पे आम 2 मिनिट ओके 2 मिनिट और आम कहीपर 120 सेकेंड ताले एन वैल्यू 2 इंटू 10 टू द 20 इंटू 120 ओके तो आस आंसर हो पे मैंने 2.4 इंटू 10 टू द पावर 22 नंबर्स ऑफ फोटॉन ठीक अच्छे ताले एन इक्वल टोटल नंबर ऑफ फोटॉन्स एमिटेड इन 2 मिनिट्स इज इक्वल टू ये 2 मिनिट्स दिस इज फॉर 2 मिनिट्स ओके ताले 2 मिनिट्स आमर आंसर आसीगला के 2.4 इंटू 10 टू द माइनस 22 फोटॉन्स ओके आर यू गेटिंग माय पॉइंट्स राइट सो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज मैंने क्वेश्चन पचार नेक्स्ट रे जे आम फॉर ए फोटोसेंसिटिव सरफेस वर्क फंक्शन इज 3.3 इंटू 10 टू द पावर माइनस 19 जूल एंड टेकिंग प्लैंक्स फंक्शन टू बी 6.6 इंटू 10 टू द माइनस 34 जूल इंटू सेकेंड फाइंड थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी पे मैंने क्वेश्चन पचार नेक्स्ट क्वेश्चन पचार फॉर ए फोटोसेंसिटिव सरफेस गोटे फोटोसेंसिटिव सरफेस सपोज अच्छी फोटोसेंसिटिव सरफेस जो सरफेस अच्छी तार वर्क फंक्शन होची केते प्ले माने वर्क फंक्शन W0 सपोज लाइट इंसिडेंट है किसी वर्क फंक्शन है और किसी एमिटेड है इलेक्ट्रॉन ताले एठी जो वर्क फंक्शन होची वर्क फंक्शन टा प्ले माने एठी केते गिवन दे देची ना हियर गिवन देची प्ले माने कोनटा ना हमर वर्क फंक्शन W0 और आमे phi 0 नै परिबा 3.3 इंटू 10 टू द पावर माइनस 19 जूल पे मैंने क्वेश्चन गिवन देची वर्क फंक्शन दे देची एंड प्लैंक फंक्शन वैल्यू दे देची किंतु पचार कौन थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी आम जानते वर्क फंक्शन W0 इक्वल टू हाउ मच ना W0 इक्वल टू h न्यू 0 पे मैंने h न्यू 0 केमती आसला तुम जानथ मुझे कहीदे फर्मूला फास्ट ये आम क्वेश्चन तो आंसर करवा ये फर्मूला केमती आसला ना आम जानते एनर्जी ऑफ फोटोन मस्ट बी ग्रेटर दैन और इक्वल टू हाउ मच phi 0 और आम कहीपर W0 हाँ ना ताले एनर्जी ऑफ फोटोनटा W वर्क फंक्शन ग्रेटर दैन है इलेक्ट्रॉन रिजेक्ट हो पारे आम जानते ताले एनर्जीटा आम कहीपर फ्रिक्वेंसी आकार कौन लिखिपर ए इक्वल टू h न्यू ग्रेटर दैन और इक्वल टू हाउ मच W0 ये सर नो ताले आम कहीपर ये न्यूटा के न्यू इक्वल टू ग्रेटर दैन और इक्वल टू W0 बाई h ए W0 बाई एच टाक आम ओभराली कहीपर यहाँ कौन कहीपर पे मैंने यहाँ हूँ न्यू 0 बा थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी द मिनिमम फ्रिक्वेंसी एट व्हिच फोटो इलेक्ट्रॉन स्टॉप्स इज कॉल्ड थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी ताले दिस इज द न्यू 0 ता माने एठी पे मैंने ये W0 बाई एच टा हला न्यू 0 ताले W0 टा केते आसे पे मैंने h न्यू 0 होना नहीं ए रिलेशन टा आम क्लास रे मध्यम कहिदिले एटा आउथरे मध्यम रिमेंबर मन पकई देली तुम अच्छा ताले W0 इक्वल टू h न्यू 0 वर्क फंक्शन फॉर्मूला दिस इज द वर्क फंक्शन फॉर्मूला ऑफ वर्क फंक्शन ताले वर्क फंक्शन दे देछि पिले माने वैल्यू ऑफ h हम गिवन देछि पचाची न्यू 0 दैट मीन थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी पचाची आसबो ना आसबोनी वैल्यू ऑफ h देछि केते 6.6 इनटू 10 टू द पावर माइनस 34 जूल इनटू सेकेंड ताले पचाची कोन न्यू पचाची ताले न्यू आसबो ना नाही वी नो कोन जानछंदी वी नो W0 और आम कहीपर वर्क फंक्शन इज इक्वल टू प्लैंक्स कांस्टेंट इनटू फ्रिक्वेंसी थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी ताले न्यू 0 इक्वल टू हाउ मच W0 बाई h ताले W0 वर्क फंक्शन कौन अच्छी 3.3 इंटू 10 टू द पावर माइनस 19 अपन h वैल्यू 6.6 इंटू 10 टू द पावर माइनस 34 तो यहाँ पे आम आस कौन ना 5 इंटू 10 टू द पावर 14
हर्ट्ज। ओके, आर यू गेटिंग माय पॉइंट्स? बुझीला W0 गिवन देइतला h देइतला न्यू 0 पचारतला त माने थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी केते पचारतला ताले फार्मूला होची W0 h न्यू 0 हमर आंसर आसीला न्यू 0 वैल्यू केते न्यू 0 5 × 10⁻14 हर्ट्ज। दिस इज द आंसर for the frequency, threshold frequency. Okay, so the next question is next question कौन हमरो ना next question देला next question पिलमान देछि question number 6 sorry the work function of a cesium is 2.4 electron volt. Find the threshold frequency of the cesium, and second is the wavelength of the incident light if the photocurrent is brought to zero by a stopping potential of 0.60 electron volt. पिले माने क्वेश्चन देछि गोटे cesium रो वर्क फंक्शन एठी गिवन देछि cesium रो वर्क फंक्शन W0 हाउ मच 2.14 इलेक्ट्रॉन वोल्ट दे देछि। ओके, से क्वेश्चन फास्ट क्वेश्चन पचारछि फाइंड द थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी ता माने न्यू 0 केते बाहर करिया पचारछि। सेकंड पचारछि पिले माने कोन ना सेकंड पचारछि द वेवलेंथ ऑफ द इंसिडेंट लाइट ऑफ फोटो करेंट इज ब्रॉट टू 0 बाय स्टॉपिंग पोटेंशियल 0.60 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ओके, ताले 0.60 इलेक्ट्रॉन वोल्ट पचारछि ताले से पचारछि केते बेले व्हेन द फोटो इलेक्ट्रिक करंट बिकम्स 0 ता माने केते बेले फोटो इलेक्ट्रिक करंटटा 0 हबो जेते माने तार हमर बाहर करियर अछि कोन ना लैम्बडा वैल्यू बाहर करि अछि त माने लैम्बडा केते हेले वेवलेंथ केते हेले आमे सेटा कोन करि परिया तार वर्क फंक्शन आम जो कहि परिया स्टॉपिंग पोटेंशियल 0.60 थिला बेले केते लैम्बडा दैट मीन वेवलेंथ हेले हमर ए जो फोटो करंटटा 0 हबो। ओके, त माने से नेक्स्ट पचारछि कोन ना फोटो करंट बिकम्स 0 हबो केते केते बेले व्हेन एटा पचारछि। तो आम पे मैंने जानते W0 रो ये कौन फर्मूला आम W0 वर्क फंक्शन इक्वल टू h न्यू 0 ताले न्यू 0 आम बाहर कर न्यू 0 इक्वल टू W0/h ए फर्मूला बाहर कर ये सर नो यस। ओके, फॉर द सेकंड वन ताले सेकंड वन आम जानते पे मैंने मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी ऑफ फोटोन जोटा को आम कहते काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी ऑफ फोटोनटा केते पिले माने जेते गोटे पोटेंशियल डिफरेंस जदि किछि थिबो ताले से पोटेंशियल डिफरेंस पई जे हमरो जो कहितले फार्मूला थिला कोन EV0 यस और नो Ke max आम एटा क्लास रे मते डिस्कशन करथले Ke max इक्वल टू EV0। ओके, ताले Ke max जदि EV0 ला Ke max ता माने काइनेटिक एनर्जी जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी केते जानछंदी ना मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी आम देखिथिले जेते आइंस्टाइन फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन जो फोटो करंट एंड जो समथिंग थिला जो कोन फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट जो थिला एवं जो आम इक्वेशन आइंस्टाइन फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन जो पाइथिले सेथरे एटा फास्ट पुट करथिले ना मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू हाउ मच केते आस्तला ना ए जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी रो वैल्यू थिला केते ना हमर E - W0 ए फार्मूलाटा थिला होना नाही ताले काइनेटिक एनर्जी अगर हम केते मैक्सिमम काइनेटिक अगर कहि परिबा इक्वेशन 1 टा लिखि परिबा कोन ना E - W0 इक्वल टू EV0 यस और नो। ओके, ताले ईटा केते प्ले माने SC/लैम्बडा माइनस W0 इक्वल टू EV0 ताले एथरा हम लैम्बडा वैल्यू बाहर कर परिया केते लैम्बडा इक्वल टू SC/EV0 प्लस W0 एटा बाहर करके एटा सेकंड क्वेश्चन हम आंसर बाहर कर परिया कारण जेतेले फोटो इलेक्ट्रिक करंट 0 हो जाउची सेतेले हमरो जो लैम्बडाटा बा लैम्बडार वैल्यू केते हितवा दरकार सेटा पचारतला तेनु हम एटा बाहर करिया। तो फास्ट आम बाहर करिया सॉल्यूशन करिया पिले माने सॉल्यूशन कोन न्यू 0 बाहर करिया अछि ताले वर्क फंक्शन देछि न्यू 0 बाहर करिया अछि फार्मूला कोन W0 इक्वल टू h न्यू 0 ताले आम न्यू 0 टा केते आसीबो न्यू 0 इक्वल टू W0/h जोटा को हमरो कहि परिया 2.14 इलेक्ट्रॉन वोल्ट पिले माने एटा 2.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट 14 इलेक्ट्रॉन वोल्ट अछि ताले एटा केते लिख परिया 2.14 into 1.6 into 10 to the power minus 19 जूल ताले एटा हमें 2.14 into 1.6 into 10 to the minus 19 जूल पके परिबा डिवाइडेड बाय 6.63 into 10 to the power minus 34। ओके, एटा सॉल्यूशन करले हमर केते आसी एटा ना 5.16 into 10 to the power 14 हर्ट्ज। ओके, सो न्यू 0 इक्वल टू हाउ मच 5.16 एटा फर्स्ट क्वेश्चन आंसर आसीगला। देन से क्वेश्चन पचाछि द वेवलेंथ ऑफ द इंसिडेंट लाइट
ताने वेवलेंथ पचार इंसिडेंट लाइट रो वेवलेंथ पचार इफ द फोटो इलेक्ट्रिक करेंट और फोटो करेंट इज ब्रॉट टू जीरो ताने फोटो करेंट टा जीरो हो जितेबाला से लैम्डार वैल्यू केते पचार वेवलेंथ टा केते पचार ताले सेकंड क्वेश्चन पे आसो कोन सेकंड रे कोन पचार लिखि पचार ना आमर फोटो इलेक्ट्रिक करेंट बिकम जो जीरो हो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी केते हित दरकार पे माने जानछंदी इवी जीरो ताले मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी इवी जीरो हितला वाला वी जीरो इज द स्टॉपिंग पोटेंशियल और आम कहि परिबा थ्रेशोल्ड वोल्टेज ओके ताले मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी टा हित दरकार केते इवी जीरो ताले आम इवी जीरो टा हम लिखि परिबा ताले ई मैक्स और काइनेटिक एनर्जी मैक्स इक्वल टू इवी जीरो और आम यहाँ काइनेटिक एनर्जी टाइम पुट कर ई माइनस डब्ल्यू जीरो इक्वल टू इवी जीरो दैट इक्वल टू ईटा हूँ पे मैंने सी बाय लैम्डा माइनस डब्ल्यू जीरो इक्वल टू इवी जीरो देन आम पुट कर कौन एटा नेक्स्ट रे आम लिखिपर देन एच लैम्डार वैल्यू एठू बाहर कर एस सी बाय इवी जीरो प्लस डब्ल्यू जीरो ताले जो वैल्यू पुट करवा एच वैल्यू पुट करवा सी वैल्यू पुट करवा इलेक्ट्रॉन वैल्यू इलेक्ट्रॉन तो तुम चार्ज जान देन आम वी जीरो स्टॉपिंग पोटेंशियल गिभेन देइथिला स्टॉपिंग पोटेंशियल देइथिला केते पिला माने 0.60 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ओके मोटे लिखि दउची गिभेन देइथिला मध्य एटी गिभेन देइथिला हियर आल्सो गिभेन से लिखि दउची गिभेन देइथिला मध्य कोन देइथिला पिला माने गिभेन थिला जे हमरो स्टॉपिंग पोटेंशियल वी जीरो इक्वल टू 0.60 इलेक्ट्रॉन वोल्ट गिभेन मध्य थिला ओके सो एटा को यूज करी आमे इक्वेशन रे देखो एच रो वैल्यू केते पिला माने 6.63 into 10 to the power minus 34 into 3 into 10 to the power 8 for E charge of electron तुम जानछो E V0 E V0 टा हमर डायरेक्ट दे देथिला ना पिला माने स्टॉपिंग पोटेंशियल देथिला स्टॉपिंग पोटेंशियल जो टाइम रे देथिला केते E V0 काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी रो वैल्यू देथिला 0.60 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ओके इनटू सॉरी इंटू नहीं ये प्लस प्लस डब्ल्यू जीरो वैल्यू देथिला वर्क फंक्शन देथिला केते पिला माने वर्क फंक्शन वैल्यू थिला 2.14 ओके जानिला एचसी रो वैल्यू दे दिछि केते ई को पिला माने ई रहिला ओके ई को ई हमें लिखि रखचंदी देन जो v0 होछि केते देथिला v0 होछि 0.60 वोल्ट 0.60 वोल्ट इलेक्ट्रॉन वोल्ट देथिला ना इलेक्ट्रॉन वोल्ट ता माने टोटल काइनेटिक एनर्जी ता हम लिखि देले 0.60 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एच रो वैल्यू सी रो वैल्यू पुट करदेले प्लस एटा होछि हमर कोन 2.14 होछि वर्क फंक्शन देन एटा कैलकुलेट कले आसी जो पिला माने हमर आसी एटा 19.89 into 10 to the power minus 26 जूल इंटू मीटर ऊपर आसी जो एटा आसी जो मल्टीप्लाई करले आसी वो एटा हमर ए सॉरी एटा ऐड करबा एठी मल्टीप्लिकेशन न पिला माने एडिशन एठी मल्टीप्लिकेशन में एडिशन कले एटा आसी 2.74 इलेक्ट्रॉन वोल्ट बस 2.7 इलेक्ट्रॉन वोल्ट को आम जूल कन्वर्ट कर पारिबा जूल कन्वर्ट कले कोन हबो ना एटा जूल कन्वर्ट कले इलेक्ट्रॉन वोल्ट काटि दियो जूल कन्वर्ट करे गले 1.6 into 10 to the minus 19 ओके जूल दिस जूल कटि जो मीटर रहइबो ओनली तले आम लिखि पारिबा एटा सॉल्यूशन कला परे सॉल्यूशन आसीबो आंसर आसीबो 453.7 into 10 to the power minus 9 मीटर आम सेटा कहि परिया केते पिलाना 453.7 nanometer so the value of lambda or wavelength when the stopping potential is 0.60 electron volt is 453.7 nanometer okay are you getting my points kon कहली बुझेला okay next question is photoelectrons are emitted from a metal surface when UV light of wavelength lambda equal to 300 nanometer is incident on it. The minimum negative potential required to stop the emission of the electrons is 0.54 volt. Calculate, question first, the energy of the incident photon energy, then maximum kinetic energy of the photoelectrons emitted, then question achi the work function of the metal. Express all answers in electron volt. ये क्वेश्चन अच्छी ओके पे तो ये क्वेश्चन कौन देला ना फोटो इलेक्ट्रॉन्स आर एमिटेड फ्रॉम ए मेटल सरफेस गोटे जो फोटो इलेक्ट्रॉन गुड़िक मेटल सरफेस रू एमिटेड होती जो यूवी लाइट फॉल होची यूवी लाइट रो वेवलेंथ देछि पे माने केते ना लैम्डार वैल्यू दे देछि केते देछि पे माने लैम्डार वैल्यू देछि गिवन देछि लैम्डार वैल्यू होची 300 नैनोमीटर एंड इंसिडेंट हैला देन मैक्सिमम नेगेटिव पोटेंशियल पे माने कोटा रिटार्ड हम कहि पारे रिटार्डिंग पोटेंशियल बा स्टॉपिंग पोटेंशियल v0 दे देछि पे माने केते ना 0.54
volt. Then पचारछि फास्ट पचारछि कोन ना फास्ट पचारछि एनर्जी ऑफ द इंसिडेंट फोटोन एनर्जी केते पचारछि. देन मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी सेकंड क्वेश्चन अछि मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी ई हला काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम पचारछि. थर्ड कोन पचारछि पिले माने थर्ड पचारछि द वर्क फंक्शन ऑफ द मेटल W0 पचारछि वर्क फंक्शन पचारछि. तले हम इजीली करि परिबा ना नहीं करि परिबानी. ओके ताले पिले माने 300 नैनोमीटर हम कोन लिखि परिबा 3 into 10 to the power 7 3 into 10 to the power 7 मीटर. ओके 3 into 10 to the 7 मीटर. V0 टा दे देछि 0.50 वोल्ट 54 वोल्ट. ताले हम आंसर करिया पे सॉल्यूशन करिया पिले माने सॉल्यूशन ताले सॉल्यूशन करिया देखो ताले एनर्जी ऑफ द इंसिडेंट फोटोन E इक्वल टू केते जानछंदी E रो फार्मूला होछि इक्वल टू h न्यू बा हम कहि परिबा लैम्डा देछि माने E इक्वल टू hc बाय लैम्डा E इक्वल टू hc बाय लैम्डा ये फार्मूला पुट करिबा. ओके ताले E इक्वल टू hc बाय लैम्डा ताले E इक्वल टू hc बाय लैम्डा ताले h रो वैल्यू 6.63 into 10 to the power minus 34 ओके into 3 into 10 to the power 8 पर आसी जो एटा केते लैम्डा वैल्यू केते प्लेन देछि ना 3 into 10 to the power 7. ओके सो आंसर आसी जो प्ले माने एटा आसी 6.63 into 10 to the power minus 19 जूल आसी. अच्छा जूल टा जतले इलेक्ट्रॉन वोल्ट रे कन्वर्ट करिया कोन करबा ना 6.63 into 10 to the power minus 19 बाय कोन कर दबो ना 1.6 into 10 to the power minus 19 एटा आसी इलेक्ट्रॉन वोल्ट रे. ओके सो द आंसर विल एटा काटले हमर आसी जो केते कैंसिल करले ना 4.14 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. सो एनर्जी ऑफ द इलेक्ट्रॉन एनर्जी ऑफ द फोटोन आसी गला केते प्ले माने ना 4.14 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. ओके तो फर्स्ट क्वेश्चन पचातला एनर्जी केते आसी गला एनर्जी दिस इज द एनर्जी 4.14. सेकेंडली हम कोन पचारछि ना काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी प्ले माने सेकंड पचारछि मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम फार्मूला कोन दिला मैक्सिमम जतले पोटेंशियल देथिबो एवं त काइनेटिक एनर्जी पचार कोन कहिथिल फार्मूला K max इक्वल टू Ev0 त माने Ev0 केते दैछि हमर डायरेक्ट काइनेटिक एनर्जी तो दे दैछि हमर स्टॉपिंग पोटेंशियल दे दैछि केते ना 0.54. ओके इलेक्ट्रॉन वोल्ट एटा गिवन दे देथिला. दिस इज द काइनेटिक मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी. ओके सो नेक्स्ट रे हमन पचारथिला कोन क्वेश्चन काइनेटिक एनर्जी प्ले मन दे देथिला जो काइनेटिक एनर्जी हम जानछन Ev0 त माने जो काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी V0 वैल्यू दे देथिला केते 0.5 वोल्ट दे देथिला तले आसी गला केते E रहला काइनेटिक एनर्जी 0.54 eV. ओके सो नेक्स्ट रे आसी गला वर्क फंक्शन W0 आमे कोन पाई परिबा ना W0 प्ले माने आमे W0 रो वैल्यू पाई परिबा केमती ना एठी रफ कर दोछि रफ राइट हैंड साइड रे रफ रे W0 टा आमे केमती पाई परिबा ना प्ले माने W0 इक्वल टू h न्यू 0 हमर एठी त नाही तेनु न्यू 0 ने आउ कोथु पाई पारे काइनेटिक एनर्जी छि मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी अछि एनर्जी माने एनर्जी ऑफ फोटोन भी जानछन तले आउ गोटे हम जानछन K max और काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू E minus W0 तले थ्रू आमे W0 रो वैल्यू बाहर करि परिबा केते आसीबो W0 इक्वल टू आमे लिखा E टा होछि h न्यू ना नाही तले h न्यू माइनस K max मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी. ओके तले W0 इक्वल टू h न्यू माइनस K max एटा पुट करबा. ओके तले W0 इक्वल टू h न्यू माइनस काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी तले h न्यू रो वैल्यू केते अछि h न्यू रो वैल्यू हम पाइथिले h न्यू मींस एनर्जी केते अछि 4.14 माइनस मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी केते 0.54 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. ओके सो आसी जो आंसर केते प्ले माने ना 3.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. ओके सो W0 इक्वल टू वर्क फंक्शन इक्वल टू 3.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. दिस इज द आंसर. ओके आर यू गेटिंग माय पॉइंट्स? So the next question is light of wavelength 5000 angstrom falls on a metal surface of work function 1.9 electron volt. Find energy of photons in electron volt, and second is kinetic energy of the photoelectrons, third one is stopping potential. Okay पिले माने एठी नेक्स्ट क्वेश्चन दे देछि क्वेश्चन कोन देछि नेक्स्ट क्वेश्चन ना एठी क्वेश्चन देछि लाइट ऑफ वेवलेंथ देछि वेवलेंथ दे देछि त हमने लैम्डा दे देछि लैम्डा वैल्यू दे देछि 5000 एंगस्ट्रॉम दे देला आ कोन देछि पिले माने जोटा के हमें कहि पारे एटा 5 into 10 to the power minus 7 मीटर. ओके एंड वर्क फंक्शन दे देछि वर्क फंक्शन W0 गिवन देछि हाउ मच 1.9 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. ओके देन पचारछि फाइंड करिया पई फर्स्ट क्वेश्चन पचारछि एनर्जी ऑफ फोटोन पचारछि
जोटा को एनर्जी ऑफ फोटोन आम जानछंती इक्वल टू कौन जानछंती एच न्यू और एच सी बाई लैम्डा ये फॉर्मूला पुट करके हम बाहर करें देखिए लैम्डार वैल्यू देछि कोन देन पचार एनर्जी ऑफ फोटॉन्स इन इलेक्ट्रॉन वोल्ट पचार तमाने इलेक्ट्रॉन वोल्ट रे हम एनर्जी बाहर करबा देन सेकंड पचार काइनेटिक एनर्जी ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन्स सेकंड पचार काइनेटिक एनर्जी ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन्स पचार ओके काइनेटिक एनर्जी हम जानछन फॉर्मूला कोन ना के मैक्स इक्वल टू हम पाइतले ई माइनस डब्ल्यू जीरो ए फॉर्मूला पुट करके हम बाहर कर परिबा थर्ड कौन पचार थर्ड पचार कौन पे माने द स्टॉपिंग पोटेंशियल मीन्स V0 बाहर कर V0 पचार ताले V0 टा हम कोथरो पाइबा ना हम जानछंती काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू ई V0 ता माने हम एथरो V0 पाइ परिबा V0 होना नै V0 पाइ परिबा एथरो किंबा तुम माने पुट करि परिबो हमर काइनेटिक एनर्जी ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन जति थ्रू आसीबो आंसर आसीबो डिवाइडेड बाय ई बाय के मैक्स बाई ई हेले जति आसला एटा होची V0 स्टॉपिंग पोटेंशियल पाइ जवा ओके सो देखिबा तले एबे सॉल्यूशन करिवा सॉल्यूशन तले सॉल्यूशन फास्ट कोन अछि फास्ट पचाछि एनर्जी ऑफ द इलेक्ट्रॉन कोन सॉरी एनर्जी ऑफ फोटोन आसीबो इक्वल टू एचसी बाई लैम्डा ओके इक्वल टू एचसी बाई लैम्डा तले लैम्डा वैल्यू दे देछि हम बाहर करि पाइजिली तले एच र वैल्यू होची 6.63 इनटू 10 टू द पावर माइनस 34 इनटू आम एटा कहि परिबा एटा केते 3 इनटू 10 टू द पावर 8 पर आम लिखि परिबा लैम्डा वैल्यू 5 इनटू 10 टू द पावर माइनस 7 सो आंसर आसीबो केते एटा प्ले माने एटा जोटा आसीबो एटा जूल रे आसीबो जूल को कन्वर्ट करिवो जति पुनी कुतरे ना 1.6 इनटू 10 टू द पावर माइनस 19 हेले जे कोन इलेक्ट्रॉन वोल्ट रे आसीबो तो एटा प्ले माने आसीबो हमरो 2.4825 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ओके सो द एनर्जी इज इक्वल टू आसी हमर एटा 2.4825 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ओके सेकंड रे हमर कोन पचातला काइनेटिक एनर्जी पचातला तले काइनेटिक एनर्जी हम कोन पाइबा ना काइनेटिक एनर्जी हम कोन पाइबा ना काइनेटिक एनर्जी होची पिले माने कोन ना काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम इक्वल टू ई माइनस W0 ओके एटा केते पाइछंदी 2.4825 माइनस वर्क फंक्शन केते दैछि पिले माने वर्क फंक्शन देथिला 1.9 इलेक्ट्रॉन वोल्ट 1.9 सो काइनेटिक मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी सिला 0.5825 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ओके के मैक्स मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी आसिला एटा सिला क्लियर ओके थर्ड कोन पचातला पिले माने थर्ड पचातला पोटेंशियल एनर्जी सॉरी स्टॉपिंग पोटेंशियल पचातला V0 इक्वल टू हम हम जानछन काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू V0 ताले V0 इक्वल टू ताले हम पाइ पारे V0 इक्वल टू के मैक्स बाय ई ताले के मैक्स केते अछि 0.5825 इलेक्ट्रॉन वोल्ट बाय ई ताले ई कैंसिल हे गेला केते 0.5825 वोल्ट ताले V0 आसिला केते स्टॉपिंग पोटेंशियल जोटा कोनती बा हमरो थ्रेशोल्ड वोल्टेज आसिला केते 0.5825 वोल्ट दिस इज द आंसर ओके आर यू गेटिंग माय पॉइंट्स बुझियला ओके थैंक यू सो मच।